ले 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 अभी पॉटी करने जाती हूँ। मजा आ गया। अरे बाप रे, ये मैडम तो पॉटी करने बैठ गई। अरे मम्मी रे मम्मी, मैं तो टॉयलेट सीट में गिर गया। अरे बाप रे, मैं तो पाइप में आ गया। अब मैं यहाँ से बाहर कैसे निकलूं? अरे हाँ, इस रास्ते से निकलता हूँ। ये अबे ऊपर वाले रास्ते से निकलता हूँ। ये अरे बाप रे, मैं तो बेसिन में गिर गया। अरे यार, ये पानी तो मुझे पाइप में खींच रहा है। मैं पाइप में फिर से गिर गया।